हम समझते हैं खराटे लेना नॉर्मल चीज़ है, लेकिन समटाइम्स खराटों के साथ साथ सांस भी बंद होता है, जिसे स्लीप एपनिया कहते हैं। इसकी काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, हार्ट के प्रॉब्लम्स, हार्मोनल इश्यूज, वेट गेन। अगर खराटों का मसला है तो इसका प्रॉपर चेकअप होना चाहिए, किस वजह से खराटे हैं, क्या साथ में स्लीप एपनिया भी है, और इसमें मुख्तलिफ ट्रीटमेंट ऑप्शन अवेलेबल हैं, वेट लॉस से, CPAP मशीन से, और समटाइम्स इसमें सर्जरी भी हेल्पफुल होती है। तो अगर आपको खराटों का इशू है, इसका प्रॉपर चेकअप होना चाहिए, एंड वी माइट बी एबल टू ट्रीट इट विद सर्जरी एज वेल।